देखो हमारे पास कितने टॉयज हैं। चलिए दोस्तों, ओ वाह दोस्तों, ओ वाह दोस्तों, गैरेज, वाह। चलिए दोस्तों इसे खोलते हैं। दोस्तों हमारे पास तो गैरेज भी है। अरे वाह दोस्तों, ओ नो दोस्तों, ये क्या, पुलिस हेलीकॉप्टर गिर गया दोस्तों। चलिए दोस्तों पुलिस हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं पहले, फिर आपको गैरेज दिखाएंगे। गैरेज के अंदर क्या है। ये दोस्तों ये यहाँ लैंड हो गया। चलिए दोस्तों और देखते हैं। दोस्तों ये देखें, मेरे पास गैरेज है। गैरेज के अंदर वाह ऑटो रिक्शा, अरे वाह दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे चलाते हैं। ये क्या, जेसीबी। चलिए दोस्तों पहले हम जेसीबी को हटाते हैं और फिर ऑटो रिक्शा को चलाएंगे। चलिए। ओ नो दोस्तों, ये क्या, ट्रांसफार्मर गिर गया। चलिए दोस्तों ट्रांसफार्मर को खड़ा करते हैं। चलिए दोस्तों टैक्सी को चलाते हैं। दोस्तों और देखते हैं। ओ दोस्तों ये क्या, फर्स्ट फ्लोर में क्या है दोस्तों, देखते हैं। अरे वाह दोस्तों, ये तो कार है। वाह इसमें मोटू पतलू बैठे हैं। वाह दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे चलाते हैं। दोस्तों आपने कभी मोटू पतलू देखा है? चलिए दोस्तों, आप मोटू पतलू को देखते हैं ना, जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। ओ दोस्तों ये क्या, बिच्छू। ओह नो दोस्तों, ये तो काट लेगा दोस्तों, हम यहाँ से पकड़ेंगे इसे। ओह नो, इसने टैक्सी को ठोक दिया दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे हम यहाँ खड़ा करते हैं, टैक्सी को आगे खड़ा करेंगे और देखते हैं दोस्तों। ओह वाह दोस्तों, ट्रैक्टर। चलिए दोस्तों ट्रैक्टर की ट्रॉली में हम बालू भरते हैं और बालू लेकर हम वहां जाएंगे। चलिए दोस्तों ये देखें दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे ओपन करते हैं। ओह वाह दोस्तों, चलिए इससे पहले खुदाई करेंगे। हम पहले बालू इकट्ठी करेंगे। अरे वाह, चलिए दोस्तों इसे ऊपर करते हैं। चलिए दोस्तों इसको फ्राई करते हैं। हम बालू को हम ट्रॉली में डालेंगे। ओह वाह दोस्तों, इतनी मस्त बालू ला रहा है एक बार में। चलिए दोस्तों अब हम बालू भर चुकी है। चलिए दोस्तों अब हम ट्रॉली को लेकर चलते हैं। दोस्तों हम इसे जेसीबी को इसमें रखते हैं। ट्रैक्टर को घुमाते हैं और बालू को अनलोड करते हैं। दोस्तों पहले हम जेसीबी को उतारेंगे। चलिए दोस्तों बालू को अनलोड करते हैं। ओह वाह दोस्तों, बालू देखें कितनी हंसी आई है ट्रॉली में। चलिए दोस्तों और देखते हैं क्या है। ओह वाह दोस्तों, दो कार। दोस्तों गैरेज खाली हो चुका है। देखें दोस्तों गैरेज खाली हो चुका है। गैरेज में क्यों ना हम इसको रख दें, कार को। इस कार को हम गैरेज में रखेंगे। अरे वाह दोस्तों, गैरेज में कार आ चुकी है। चलिए दोस्तों दूसरी भी हम उसी में रखेंगे, सेकंड फ्लोर पे। ओह नो दोस्तों, दो तो आ नहीं पा रही। चलिए दोस्तों इसे हम साइड करते हैं और इसमें रखते हैं। चलिए दोस्तों इसे हम हटाते हैं और नीचे वाले में हम इसको रखते हैं, इंजन को। अरे वाह दोस्तों, इंजन चला गया। चलिए दोस्तों इसे हम बंद करते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। दोस्तों ये कार, अरे वाह दोस्तों, इसे तो हमने चलाया ही नहीं। चलिए दोस्तों इसे चलाते हैं।
लेकर चलते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। दोस्तों हेलीकॉप्टर लैंड होने वाला है। ये दोस्तों ये तो गैरेज पे लैंड हो गया दोस्तों। चलिए दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।